अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अदरक की कैंडी की रेसिपी। जी हाँ, अदरक से बनी ये कैंडी बच्चों को बहुत पसंद आएगी। बच्चों की फेवरेट होती है ये। वैसे तो बच्चे अदरक खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। अगर बच्चों को कच्चा अदरक लगा कर दे दें ना, नमक लगा कर दें, तो बिल्कुल भी खाना पसंद नहीं करेंगे। लेकिन अगर हम इनको कैंडी बना कर देंगे तो वो मज़े से खाएँगे और उन्हें सर्दी खांसी जुकाम से बचे रहेंगे सर्दियों में। बस एक कैंडी आप उन्हें रोज़ खिला दीजिए, सर्दी खांसी जुकाम उनके पास को भी नहीं फटकेगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि ऐसी हेल्पफुल वीडियो आपको सबसे पहले फ्री में देखने को मिले। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं किस तरह से हमने इसको बनाया है। तो यहाँ पर मैंने 100 ग्राम के करीब मैंने यहाँ पर लिया है अदरक, और अब हम इस अदरक को छील लेंगे। अदरक को हमने छील लिया है फ्रेंड्स, ये देखिए। अब हमने इसको अच्छे से वॉश भी कर लिया है। अब करना यह है कि हमें इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से, ताकि हमें इसे पीसने में आसानी हो। तो देखिए मैंने छोटे छोटे से टुकड़ों में अदरक को कट कर लिया है। और अब मैं यहाँ पर लूँगी ग्राइंडर जार। सारे अदरक को हम इसमें डाल देंगे और 1 चम्मच पानी डालेंगे और इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट हमने बना लिया है, ये देखिए बिल्कुल बारीक सा पेस्ट हमने इसका बनाया है। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ बना है। तो चलिए अब अगले प्रोसेस की तरफ चलते हैं। यहाँ मैंने लिया है 100 ग्राम मैंने यहाँ अदरक लिया था और 100 ग्राम के करीब ही मैंने यहाँ पर गुड़ लिया है। इसको भी हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। आप यहाँ पर चीनी भी ले सकते हैं, मिश्री भी ले सकते हैं और शक्कर भी आप यहाँ पर ले सकते हैं, यानी कि पिसा हुआ गुड़। इसको भी हमने कट कर लिया है। और अब हमने यहाँ पर रखा है गैस पर पैन, और इसमें जो हमने अदरक पीसा है वो हम डाल देंगे। गैस को कर देंगे ऑन। गैस का फ्लेम हम लो से थोड़ा ऊपर रखेंगे। और अब मैं यहाँ पर डाल दूँगी गुड़। जो हमने गुड़ लिया था 100 ग्राम के करीब, वो अब हम इसमें डाल देंगे। वो चलाते हुए पकाएंगे। ये देखिए गुड़ गुड़ जो है मेल्ट होने लगा है। और अब मैं यहाँ पर डालूँगी 1/2 चम्मच काला नमक।
और यहाँ पर मैंने डाला है आधा चम्मच से कम काली मिर्च पाउडर। एक से 2 मिनट ऐसे ही पकने देते हैं लगातार चलाते हुए। और अब मैंने यहाँ पर लिया है शहद, डाबर हनी शहद है ये, 3 से 4 चम्मच मैं इसमें डालूँगी। 100 ग्राम हमने गुड़ लिया था और 3 चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर शहद डाला है। इससे भी बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। थोड़ा अदरक का तीखापन कम हो जाता है और बच्चे शौक से खाते हैं। और अब हमें इसे लगातार चलाते हुए पकाना है जब तक कि ये पैन से अलग ना होने लगे और इसमें एक तार ना बनने लगे। ये देखिए पैन से अलग होने लगा है और एक तार में बनने लगा है। मैं अभी आ रहा। ये मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए तार बनने लगा है और हमारी जो कैंडी है बनने के लिए तैयार है एकदम। चलिए यहाँ हम गैस को बंद कर देते हैं। और यहाँ मैंने एक थाली पर घी लगा लिया है और इसमें हम पलट देंगे। और फैला देंगे, इसको एकदम चिकना कर लेंगे फैलाकर। तो अब हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। थोड़ा सा ये सेट हो जाए तब हम इसे कट करेंगे। ये देखिए ठंडा हो चुका है, पूरी तरह ठंडा नहीं हुआ है। और यहाँ मैंने लिया है एक बोतल का ढक्कन। आप इसे छुरी से किसी और शेप में भी कट कर सकते हैं। मैं इसे गोल शेप दे रही हूँ। ये देखिए ढक्कन से इस तरह से निशान डाल देंगे। ये देखिए बोतल के ढक्कन से हमने निशान कर लिए हैं। अब हमने एक एक करके निकाल ली है कैंडी। कितनी मज़े की बनी है देखिए। और अब हमें क्या करना है, हमें लेना है यहाँ पर नमक। काला नमक हमने लिया है, ऊपर से हम लगा देंगे। और जब बच्चे खाएंगे ना इसको, ऊपर से नमकीन, अंदर से खट्टी मीठी सी ये लगेगी, चटपटी सी कैंडी। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की मेरी ये रेसिपी मुझे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। मिलूँगी एक और न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और वीडियो को फुल वॉच करने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।